Market Mantra. To the Sunday edition of Market Mantra, the program in which we give you a complete update on the economic news of the day. And today we'll also be taking calls from you, our listeners, on any queries that you may have on mutual fund and related matters. You can call us on the following three lines: 2331-4444, 2371-7106, and 2342-1050. Please remember to prefix 011 if you are calling us from outside Delhi. I am Ishan Mittal, and with me is my co-anchor in Hindi, Amrish Saxena. Namaskar. Karobari khabron ke saath Market Mantra hazir hai. आज रविवार है और हर एक रविवार की तरह आज भी हम म्यूचुअल फंड से जुड़े आपके सवालों के जवाब देंगे। सवाल पूछने के लिए आप हमें इन नंबरों पर फोन कर सकते हैं 2371-7106 और 2331-4444। हमारा तीसरा नंबर है 2342-1050। दिल्ली से बाहर के श्रोता इन नंबरों से पहले एसटीडी कोड 011 भी डायल करें। आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं म्यूचुअल फंड्स एक्सपर्ट आशुतोष गुप्ता। आशुतोष जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। जी, बहुत धन्यवाद। पहले हेडलाइंस के साथ मौजूद हैं ईशान मित्तल। इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन इज नॉट जस्ट अबाउट मीटिंग डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट्स but also aimed at contributing to global demand for trusted manufacturing, says External Affairs Minister S. Jaishankar. Foreign investors pump in over 45,000 crore rupees into Indian equities market so far in July, and 5.8 crore ITR filed for 2022-23 fiscal till today, says Income Tax Department. विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि भारत का सेमीकंडक्टर अभियान सिर्फ घरेलू आवश्यकताओं को पूरा करने तक सीमित नहीं है बल्कि विश्वसनीय मैन्युफैक्चरिंग को लेकर दुनिया की मांग को पूरा करने में योगदान भी हमारा लक्ष्य है। विदेशी निवेशकों ने जुलाई में अब तक भारतीय इक्विटी बाजारों में 45,000 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश किया और आयकर विभाग के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 के लिए आयकर विवरणी दाखिल करने वालों की संख्या आज 5,80,00,000 तक पहुंच गई। And the first news item of the day, External Affairs Minister S. Jaishankar said India's semiconductor mission is not just about meeting domestic requirements but also about contributing to the global demand for trusted manufacturing. Addressing the Semicon India conclave virtually, the minister said that India can make a significant difference to the global economy with the increasing importance of critical and emerging technologies globally. He added that India's semiconductor mission is a powerful case for Make in India and Make for the World. Dr. Jaishankar added that India is emerging as a trusted global partner by creating the infrastructure for stronger skill development, greater technical education, and more vibrant innovation culture. He emphasized the importance of the semiconductor industry to achieve the dream of self-reliant India. The representatives of major semiconductor giants including Micron Technology, Applied Materials, Foxconn and AMD are taking part in the 3-day Semicon India Conclave being held in Gandhinagar. The event is being organized by the Ministry of Electronics and Information Technology to showcase India's semiconductor strategy and development in the field of semiconductors. और इस बीच कोलकाता से हमारे श्रोता अनिवेश हमसे जुड़ चुके हैं। अनिवेश जी नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। आई हैव टू क्वेश्चंस। जी पूछिए। नाउ इट इज क्रिप्टो करेंसी इज डिस्कस्ड एवरीवेयर, हाउ फार इज इट सेफ टू हैव क्रिप्टो करेंसी, एंड माय सेकंड क्वेश्चन इज वी हैव एक्सपीरियंस एट म्यूचुअल फंड
change their terms and conditions from time to time, so would it be safe to invest in any mutual fund which changes their terms and conditions from time to time? Ji. Thank you, sir. Sure. See, your first question regarding cryptocurrency, in my opinion, it is absolutely unsafe to invest in cryptocurrency. It does not have any legal grounding or legal footing, and the kind of and we see that the kind of ups and downs that they go through. I don't think cryptocurrency takes any of the boxes when we think about an investment, what an investment is supposed to do. It is more akin to speculation. So if you have you know, a vein for speculation, then maybe you can think of having a little bit of exposure to cryptocurrency, but don't think of it as an investment. And any knowledgeable, any sensible long term investor should stay away from cryptocurrency, in my opinion. That's my answer to your first question. Second is, you asked about, is it safe to invest in mutual funds? Well, this, of course, mutual funds are a market-linked product, and any market-linked product would not give you any kind of guarantee whatsoever. But having said that, once you invest in an appropriate kind of fund, depending upon the need, depending upon your time horizon, I think mutual funds are, by structure, by design, a safe product. Nobody can, you know, it's not very easy to do a fraud and just run away with your money. And they are a very heavily regulated. They are a very transparent, very, very well managed, very well regulated product. So on those dimensions, mutual funds are safe. There can be some changes to terms and conditions. I don't think from a very structural, at a very fundamental level, there have been any big changes in mutual funds. But we have seen that over the last 3 to 5 years, the regulators have been very active, and they've given that these are a retail-facing product, and the regulator has been very proactive in bringing out regulations to make them even safer, even more suited to retail investors. So on those counts, there can be some new amendments, some new changes which keep happening from time to time. But I don't think there has been anything which hits hard at the fundamental nature of mutual funds or the utility that they offer to investors. So from that standpoint, I think they are a pretty safe investment for your money. And we have our next caller on the line, Jaipal from Rewari. Jaipal ji, please ask your question. Puri Market Mantra team ko namaste. Namaste. Sir, mera question ye hai ki jo small investment, systematic investment plan hoti hai, usme jo investment hai, वो सिक्योर होता है, कहीं रिस्की तो नहीं होता उसमें? और एक दूसरा, ये जो डीमैट, उसमें हम इन्वेस्टमेंट करते हैं डीमैट फंड में, तो वो डीमैट अकाउंट होना जरूरी है कि नहीं? थैंक यू सर जी. आपका पहला क्वेश्चन था एसआईपी में कोई रिस्क तो नहीं है. देखिए, एसआईपी में रिस्क को मैं दो तरीके से देखता हूँ. एक रिस्क है कि क्या कोई आपके साथ फ्रॉड कर सकता है, कोई आपका पैसा लेके भाग सकता है, तो उस टाइप का रिस्क म्यूचुअल फंड्स में नहीं है. आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, आप उसको उसी तरह देखें जिस तरह आप अपने बैंक अकाउंट की सेफ्टी रखते हैं, अपने पासवर्ड्स वगैरह को सुरक्षित तरीके से रखिए, तो आपके साथ कोई फ्रॉड नहीं कर सकता है. आपका पैसा आप जब इन्वेस्ट करते हैं तो आपके नाम पे रहता है, जिस बैंक अकाउंट से पैसा जाता है उसी बैंक अकाउंट में वापस आता है. तो बाय डिजाइन काफी कुछ रेगुलेशंस में इस तरह से इनको स्थापित किया गया है कि इस टाइप का रिस्क नहीं है. रिस्क म्यूचुअल फंड्स में होता है निवेश के मार्केट, क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट है तो एक लॉस आपका, आपने जितना लगाया उनकी वैल्यू उससे नीचे गिर सकती है. इसी तरह की म्यूचुअल फंड्स कोई आपको निवेश की, आपकी जो प्रिंसिपल अमाउंट है या रिटर्न की, किसी तरह की कोई गारंटी नहीं देते. तो मार्केट रिस्क इन इन्वेस्टमेंट्स में होता है, लेकिन कोई और तरीके का रिस्क, फ्रॉड वाला रिस्क म्यूचुअल फंड्स में नहीं होता है. एसआईपी एक बेहतरीन तरीका है. आप मंथ ऑन मंथ लगाते हैं, एक आम निवेशक के लिए काफी ये सूट करता है तरीका, क्योंकि आप एक आम निवेशक हर महीने कमाते हैं और हर महीने थोड़ा बचाते हैं, तो हर महीने निवेश कर सकते हैं. तो एक ये निवेश की शैली काफी सूटेबल है और काफी बढ़िया मानी जाती है. दूसरा सवाल आपका था कि क्या डीमैट अकाउंट होना जरूरी है. जी नहीं, डीमैट अकाउंट के थ्रू भी आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन वो एक जरिया है. दूसरा जरिया जो कि ज्यादा लोग यूज करते हैं, जिसे कहते हैं एसओए या स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट, जिसमें आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत नहीं होती,
आप सीधा म्यूचुअल फंड के साथ या किसी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू निवेश कर सकते हैं और आपको एक स्टेटमेंट मिलती है जिसमें आपकी कितनी होल्डिंग्स हैं वो लिखा होता है, आपको उसके अपडेट्स मिलते हैं। तो इस तरीके के लिए आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत नहीं है। ज्यादातर देखा गया है कि जो निवेशक इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट करते हैं ऑलरेडी डीमैट अकाउंट रखते हैं और डीमैट अकाउंट के ऑपरेशन से वाकिफ हैं, उनके लिए शायद म्यूचुअल फंड्स में डीमैट के थ्रू इन्वेस्ट करना कन्वीनियंट हो सकता है क्योंकि उनका सारा इन्वेस्टमेंट स्टॉक और म्यूचुअल फंड एक ही डीमैट अकाउंट में एक ही जगह दिखता है। लेकिन जो अदरवाइज निवेशक शेयर्स में नहीं इन्वेस्ट करते, मेरा ख्याल उनके लिए डीमैट अकाउंट का कोई खास उपयोग नहीं है। और दिल्ली से हमारे श्रोता प्रदीप हमसे जुड़ चुके हैं। प्रदीप नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। नमस्कार मार्केट मंत्रा टीम, प्रदीप बोल रहा हूँ दिल्ली से। जी जी बोलिए। मुझे कोई है ना एक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्मॉल कैप बता दीजिए एसबीआई और क्वांट के फंड को छोड़कर, क्योंकि मैं उसके अन्य फंडों में निवेश कर रहा हूँ। दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि सर मेरे पास एक बैलेंस एडवांटेज फंड है तो उसमें मैं टाइम टू टाइम है ना थोड़ा थोड़ा लमसम डालता रहता हूँ, यानी कि 10,000-20,000। तो अब जैसे मार्केट पीक पे है, क्या अभी डालना सेफ रहेगा? जी प्रदीप जी, आपका पहला क्वेश्चन था स्मॉल कैप के लिए। देखिए पहली बात तो मैं ये कहूंगा, आपने शायद बताया कि आपके पास दो स्मॉल कैप फंड ऑलरेडी हैं, क्वांट का और एसबीआई का। तो मेरा पहला आपसे निवेदन ये होगा कि आप ये चेक करिए कि आपका टोटल स्मॉल कैप एलोकेशन कितना है, क्योंकि मेरे लिहाज से स्मॉल कैप एक सप्लीमेंट्री एलोकेशन होना चाहिए। मेरा ख्याल आपका 10-15% से ज्यादा पैसा एक एग्रेसिव इन्वेस्टर का भी मेरे हिसाब से इन फंड्स में बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। इससे ज्यादा ये काफी वॉलेटाइल सेगमेंट है। आपके जो बाकी फ्लेक्सी कैप मल्टी कैप फंड्स हैं उनके थ्रू भी आपको स्मॉल कैप में एक्सपोजर कुछ हद तक मिल जाता है। आपके पास ऑलरेडी दो फंड हैं। आज के बाजार में स्मॉल कैप ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन जब थोड़ा बाजार का रुख बदलेगा तो यही निवेश हैं जो सबसे ज्यादा गिरेंगे भी। तो पहला तो मेरा आपको सजेशन ये होगा कि आप देखिए ऑलरेडी आपका स्मॉल कैप में कितना इन्वेस्टेड है, उसके बेसिस पे निर्णय करिए। अगर फिर भी आपको लगता है कि आपको करना है तो मेरे लिहाज में एसबीआई स्मॉल कैप एक काफी बढ़िया और काफी लॉन्ग टर्म का एक बहुत ही मंझा हुआ फंड मैनेजर इसको मैनेज करता है। तो आपको और एडिशनल एलोकेशन करनी है तो मेरे हिसाब से एसबीआई स्मॉल कैप एक अच्छा विकल्प है। उसके अलावा भी आप देखना चाहते हैं तो आप एक कोटक का स्मॉल कैप फंड है, एक डीएसपी का स्मॉल कैप फंड है। हाल फिलहाल के इनके परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया नहीं है, लेकिन ये भी बहुत ही मंझे हुए फंड मैनेजर के फंड मैनेजर हैं। स्मॉल कैप में बहुत जरूरी है कि फंड मैनेजर को इस मार्केट सेगमेंट में निवेश का अच्छा खासा तजुर्बा हो, क्योंकि यही वो सेगमेंट है जिनके बारे में जनरली आमतौर पर बाजार में बहुत ज्यादा जानकारी नहीं होती। लार्ज कैप्स बहुत हैविली ट्रैक होते हैं, स्मॉल कैप्स के बारे में उतनी जानकारी आमतौर पर नहीं होती। तो जो एक अनुभवी फंड मैनेजर होता है वो ही उन्हीं के फंड्स में इन्वेस्ट करना मेरे हिसाब से एक अच्छी नीति रहेगी। तो इन दोनों फंड्स के अलावा डीएसपी और कोटक का स्मॉल कैप फंड आप देख सकते हैं। दूसरा आपका सवाल था बैलेंस एडवांटेज फंड के लिए। देखिए आपने कहा कि मार्केट अभी पीक पर है, मैं माफ कीजिएगा सक्षम नहीं हूं ये कहने पे कि मार्केट अभी पीक पे है कि नहीं है, क्योंकि ये तो हमें आगे आने वाले टाइम में जब हम पीछे मुड़ के देखेंगे तब पता चलेगा। हो सकता है मार्केट रैली यहां से चलता चला जाए, 6 महीना साल 2 साल कोई कुछ नहीं कह सकता है। हो सकता है आज की लेवल अगले आने वाले टाइम में छोटे लगने लगे, या हो सकता है कल से बाजार गिरना शुरू हो जाए। देखिए इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता है, इसीलिए आप टाइम टू टाइम थोड़ा थोड़ा करके जब आपके पास कुछ सरप्लस होता है आप बैलेंस एडवांटेज फंड में डालते हैं, बिल्कुल एक अच्छी नीति है। आप उस पर बरकरार रहें और आप हम बार बार ये कहते हैं कि आप निवेश के लिए अपने गोल के को देखें, मार्केट लेवल को ना देखें। अगर आपके पास 5-7 साल या उससे ज्यादा का टाइम होराइजन है तो आप बिल्कुल अपना निवेश जारी रखिए, लेकिन अगर आपको अगले 1-2 साल में पैसे की जरूरत पड़ने वाली है तो मेरा ख्याल आप बहुत खतरा मोल लेंगे। एंड वी हैव आवर नेक्स्ट कॉलर फ्रॉम दिल्ली, मिस्टर पीडी शर्मा। शर्मा जी प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। सर गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। मुझे पूछना है जो एक्सिस का कुछ एक फंड काफी बुरा प्रदर्शन कर रहा है स्मॉल कैप छोड़ के, और मेरा इन्वेस्टमेंट है फोकस में और मल्टी कैप फंड में, फ्लेक्सी कैप में। तो बाकी मेरा पास पराग पारिक का भी फ्लेक्सी कैप है, तो सर मैं सोचा था उसको स्विच करने के लिए, मगर सर इसमें जो कैपिटल गेन है ये अगर एक्चुअली ये मेरा वाइफ का फोलियो का है तो इसमें उनका जो इनकम जो है ये 7 लाख का नीचे है, तो फिर भी अगर जो कैपिटल गेन्स होगा तकरीबन 3-4 लाख रुपया हो रहा है तो उसको क्या हम उसमें फिर देना पड़ेगा इनकम टैक्स उसका अलावा?
जी, मेरी जानकारी के हिसाब से कैपिटल गेन का टैक्सेशन अलग होता है, स्लैब रेट पर नहीं होता, लेकिन जहां तक मेरी जानकारी मुझे बताती है, अगर आपकी टोटल इनकम ये कैपिटल गेन को मिला के और बाकी जरियों से भी अगर कोई इनकम है, अगर वो सब मिलाकर 7 लाख की जो लिमिट है अगर उससे नीचे रहती है तो टैक्स नहीं देना होता। लेकिन मैं फिर भी आपसे अनुरोध करूंगा आप एक टैक्स कंसल्टेंट से इसके बारे में जरूर पूछें। लेकिन मेरी जानकारी में अगर इनकम आपकी टोटल टैक्स फ्री है, थ्रेशोल्ड स्लैब से नीचे है, तो आपको कैपिटल गेन टैक्स भी नहीं देना होगा। और फरीदाबाद से हमारे श्रोता राजकुमार लाइन पे है। राजकुमार नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। मैं बोलना चाहता हूँ कि मेरे पास में सर इक्विटी बेस्ड फंड है, तो जैसे अभी मार्केट ठीक है तो मैं चाहता हूँ कि मैं उसमें थोड़ा जैसे 1 लाख रुपए तक का जो छूट मिली हुई है उतना तक का रिडीम कर लूँ, ये ठीक रहेगा? जी, अगर आपको पैसे की जरूरत है आपको, या आपको जनरली एक मार्केट से नर्वसनेस है, चिंता है, और आप थोड़ा सा उसको अपना निकाल कर सुरक्षित करना चाहते हैं पैसा, तो मेरे ख्याल इसमें कोई बुराई नहीं है, आप जरूर कर सकते हैं। जहां तक 1 लाख की छूट की बात है, आप ये ध्यान रखिए कि 1 लाख का कैपिटल गेन छूट है, तो आप मेरे लिहाज से अगर आपने आप ये अमाउंट कितना करना है आप देखें, लेकिन 1 लाख रिडम्शन वैल्यू नहीं, 1 लाख उसके अंदर जो एम्बेडेड कैपिटल गेन है वहां तक छूट है, तो अगर शायद आप उससे ज्यादा भी रिडीम कर पाएंगे। कितना रिडीम करना है, आपका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है, आप कितना पैसा निकालकर थोड़ा सुरक्षित सेफ इन्वेस्टमेंट्स में लगाना चाहते हैं, ये टोटल ये एक बड़ा सवाल है। इसके लिए आप टोटल अपना एसेट एलोकेशन देखें कि आपका इक्विटी में आपके पास जितनी भी जमा पूंजी है उसका कितना प्रतिशत इक्विटी में लगाया पहली बार, तो अगर सारे इक्विटी में लगाए तो आप थोड़ा निकाल के रख लेंगे तो इसमें बिल्कुल कोई हर्ष नहीं है। लेकिन अगर पूरे ही आपकी जमा पूंजी का कुछ 10-15-20% ही मात्र इक्विटी में लगाए तो मेरा ख्याल आप लगे रहने दे सकते हैं, अगर आपको इस पैसे की जरूरत नहीं है तो। And we have our next caller from Amritsar, Manohar. Manohar ji, please ask your question. Hello. It seems our caller is not available. So, आगे बढ़ने से पहले लेते हैं आज की दूसरी हेडलाइन स्टोरी। भारतीय बाजार में लिवाली का रुख जारी करते हुए विदेशी निवेशकों ने जुलाई में अब तक भारतीय शेयर बाजार में लगभग 45,000 करोड़ रुपए का निवेश किया है। ताजा आंकड़ों के अनुसार विदेशी निवेशकों ने 3 से 28 जुलाई के बीच इक्विटी बाजार में 45,365 करोड़ रुपए का निवेश किया। साथ ही इस अवधि में डेट बाजार में 3,340 करोड़ रुपए का भी निवेश किया। इस तरह भारतीय पूंजी बाजारों में उनका कुल निवेश 48,705 करोड़ रुपए का रहा। इसके साथ ही भारतीय शेयर बाजार में इस साल अब तक विदेशी निवेशक 1,20,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। साथ ही ये लगातार तीसरा महीना है जब पूंजी बाजार में कुल विदेशी निवेश 40,000 करोड़ रुपए से ऊपर पहुंच गया है। जून में इसका आंकड़ा 47,148 करोड़ रुपए था, जो अगस्त 2022 के बाद की सबसे बड़ी रकम थी। मई में यह आंकड़ा 43,838 करोड़ रुपए का था। इससे पहले विदेशी निवेशकों ने भारतीय पूंजी बाजार में अप्रैल में 11,631 करोड़ रुपए और मार्च में 7,936 करोड़ रुपए का निवेश किया था। एंड वी हैव आवर नेक्स्ट कॉलर फ्रॉम मुंबई, संजय, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। सर, पहले तो मेरा मार्केट मंत्रा की टीम से एक रिक्वेस्ट है। सर, बहुत बार हम लोग नंबर डायल करते हैं, रिंग जाता है लेकिन कोई उठाता नहीं है। मैं 6:30 से ट्राई कर रहा हूँ, बहुत बार रिंग गया लेकिन कोई उठाया नहीं। तो इससे सर हम दूसरों को सवाल और उनके नॉलेजेबल जवाब से हम वंचित रह जाते हैं। नहीं संजय जी, ऐसा नहीं होगा, वो आपको इंगेज मिल सकता है क्योंकि बहुत सारे श्रोताओं के फोन आते रहते हैं। सही है, लेकिन कई बार रिंग भी जाता है तब भी कोई नहीं उठाता है। जी, हम दूसरे का सवाल जवाब सुन ही नहीं पाते हैं, बस कल दिन भर पूरा डायल करने में ही टाइम चला जाता है। जी, सवाल पूछिए संजय जी। हाँ, मेरा सवाल सर ये है, क्या हम स्मॉल कैप और लार्ज कैप फंड्स में के बीच में एसेट एलोकेशन या रीबैलेंसिंग कर सकते हैं? इस पर आपका क्या सुझाव है, क्या ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? जी जी संजय जी, आप बिल्कुल कर सकते हैं। आप पहले निर्धारित करें कि आप देखिए, लार्ज कैप जो एलोकेशन है वो एक तरह का कोर एलोकेशन होता है। आप बड़ी कंपनियां आपके इक्विटी पोर्टफोलियो की फाउंडेशन होती है, एक नींव उन पर रखी जाती है, तो वो आपकी कोर होल्डिंग है। ज्यादा पैसा आपका इस टाइप के
निवेश के होना चाहिए। स्मॉल कैप जैसा मैंने पहले भी कहा एक सप्लीमेंट्री एलोकेशन के रूप में देखना चाहिए। आप अपना 10-15% पैसा स्मॉल कैप फंड में एक स्पेशलिस्ट स्मॉल कैप फंड में लगाना चाहें तो उसमें कोई हर्जा नहीं है। तो आप पहले ये डिसाइड करें कि आप इन दोनों का कितना कंपोनेंट रखना चाहते हैं, कितना पैसा आप लार्ज कैप में, कितना प्रतिशत स्मॉल कैप में, एक स्टार्टिंग आपका इन दोनों के बीच का बाइफर्केशन क्या रखना चाहते हैं, और उसके बाद मार्केट के उतार चढ़ाव के बेसिस पे आप जरूर रीबैलेंस करिए। जैसे जब आपका स्मॉल कैप मानी आमतौर पर चलते बाजार में ये देखा जाता है कि स्मॉल कैप ज्यादा चलते हैं, उसी तरह गिरते बाजार में स्मॉल कैप ज्यादा गिरते हैं, तो ऐसे टाइम पर आप देखेंगे कि आपने अगर मानिए 15% अपना स्मॉल कैप एलोकेशन निर्धारित करा और बढ़ते बाजार में वो बढ़ बढ़ के मानिए आपके टोटल पोर्टफोलियो का 22-25% तक पहुंच गया, तो उस वक्त मेरा ख्याल ये वाजिब होगा कि आप कुछ प्रतिशत स्मॉल कैप का बेचकर लार्ज कैप में ट्रांसफर कर दें। इसी तरह गिरते बाजार में अगर स्मॉल कैप ज्यादा गिरते हैं और वो जो उनका एलोकेशन आपका 15% से घटके 7-8% रह जाता है, तो आप उनमें लार्ज कैप बेचकर थोड़ा स्मॉल कैप में निवेश कर सकते हैं। आप अगर इस तरह एक मेथोडिकल वे से एसेट एलोकेशन करेंगे तो मेरा ख्याल ये बेहतर रहेगा। और आप ऑटोमेटिकली आप वही जो लॉन्ग स्टैंडिंग प्रिंसिपल है कि बाय लो एंड सेल हाई, आप वही फॉलो कर रहे होंगे, क्योंकि बढ़ते बाजार में आप स्मॉल कैप बेच रहे होंगे और गिरते बाजार में जब वो ज्यादा गिर जाएंगे तब आप खरीद रहे होंगे। उसके बिना मेरा ख्याल रैंडमली ये एसेट एलोकेशन कर पाना मार्केट के लेवल्स को देखकर, मेरा ख्याल वो उसमें निवेशक नुकसान उठा जाते हैं। तो आप ये करिए, लेकिन अपना एक मेथड डिवाइस करिए, अपना एक प्रतिशत एलोकेशन करिए और उसके बाद उस प्रतिशत से गाइडेड होकर आप अपना एसेट एलोकेशन और रीबैलेंसिंग करिए। और थोड़ा सा टैक्स का भी इसमें ध्यान दीजिए, अगर बहुत जल्दी जल्दी करेंगे तो आप खाम खाम में टैक्स काफी पे करेंगे। साल में एक बार करिए या जब एलोकेशन 10% से ज्यादा बदल जाए तब करिए, तो मेरा ख्याल आप इस तरह का कुछ अपना एक फॉर्मूला निर्धारित कर सकते हैं। और अमृतसर से हमारे श्रोता मनोहर लाइन पे हैं। मनोहर नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। नमस्कार जी, मार्केट मंत्र टीम को नमस्कार। और मैं एक मार्केट मंत्र टीम को भी बधाई देना चाहता हूं जिनके इस कार्यक्रम के कारण खास करके म्यूचुअल फंड के अंदर जो आप लोगों ने जागरूकता फैलाई है उसका सभी निवेशकों को बहुत बहुत लाभ हो रहा है। जी जी, धन्यवाद। धन्यवाद आपका भी जी। मेरा सवाल ये है कि मैं एक सीनियर सिटीजन हूं और बाय ऑन डिप्स एंड सेल ऑन मार्केट राइज की स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, तो उसमें हमने एक 5-7 लाख रुपए जमा कर रखे हैं और इस इंतजार में कि मार्केट गिरेगा तब इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन ये लगातार बढ़ते रहने के कारण इस समय अगर उस पैसे को इन्वेस्ट किया जाए तो बेस्ट म्यूचुअल फंड सेक्टर या फंड अगर बताने की कृपा करें तो बेहतर होगा। धन्यवाद जी। तो पहले तो आपने कहा कि आप बाय ऑन डिप्स एंड सेल ऑन मार्केट हाइज, आप ये फॉलो कर सकते हैं। मेरे ख्याल में इसको इम्प्लीमेंट करना एक थोड़ा मुश्किल है। जैसे आपने खुद कहा कि मार्केट बढ़ता चला जा रहा है, आप थोड़ा लिक्विडिटी रख के बैठे हुए हैं कि कब मार्केट गिरे तो हम वो इन्वेस्ट करें, और अगर मार्केट यहां से चलता ही चला गया 1-1.5 साल तक तो ये मेरा ख्याल में एक अपॉर्चुनिटी लॉस होगा। आप बाद में रिग्रेट करेंगे कि ये जो रिटर्न हमें मिल सकते थे हम उनसे वंचित रह गए। तो इस स्ट्रैटेजी को अगर आप फॉलो करते हैं तो मेरा ख्याल इसमें कोई अपना मेथड बनाइए कि हर 5% या 10% के मार्केट 5% मार्केट गिरने पे हम एक सर्टेन परसेंटेज ऑफ पैसा निवेश करेंगे, या कुछ एक थोड़ा मेथड से फॉर्मूला से ड्रिवन रहिए। अदरवाइज ये स्ट्रैटेजी को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना मेरा ख्याल मुश्किल रहता है। और दूसरा, इस स्ट्रैटेजी को अपना कोर मत बनाइए। आप 10-15% एलोकेशन ऐसा रखिए थोड़ी अपॉर्चुनिस्टिक इस तरह की एलोकेशन के लिए जो आप मार्केट से गाइडेड होकर करेंगे, बाकी अपना लॉन्ग टर्म का पैसा एक स्टडी इन्वेस्टमेंट प्लान के तहत ही इन्वेस्ट करें। तो पहली तो बात ये हो गई। दूसरा, आपने कहा कि अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो कौन से फंड्स में इन्वेस्ट करें। देखिए, थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा कि आपका निवेश का जो है टाइम पीरियड क्या है, आप सीनियर सिटीजन है, क्या आपको ऑल इक्विटी एलोकेशन सूट करता है या नहीं करता, आपका गोल क्या है, ये सब पहले बड़े अहम सवाल हैं एक बेस्ट फंड से पहले। लेकिन मैं आपको एक ब्रॉड लेवल पे बता दूं, अगर आप, क्योंकि आप इक्विटी मार्केट की बात कर रहे हैं, मैं प्रिज्यूम कर रहा हूं कि आप एक ऑल इक्विटी एलोकेशन देख रहे हैं। मुझे जानकारी नहीं है कि आप ऑलरेडी क्या फंड होल्ड करते हैं, लेकिन मैं 2-4 अच्छे फंड्स के नाम आपको बता सकता हूं। पराग पारिक फ्लेक्सी कैप आप देख सकते हैं जरूर, कोटक इक्विटी अपॉर्चुनिटी एक काफी बढ़िया फंड है, ICICI ट्रू वैल्यू डिस्कवरी, मेरा ख्याल ये 2-3 फंड्स हैं। अगर आपका इनमें ऑलरेडी बहुत ज्यादा पैसा निवेशित नहीं है तो आप इनकी तरफ ध्यान दे सकते हैं।
And moving on to our next caller from Mumbai, Nitin. Please ask your question. Okay, मेरा नमस्ते सर. नमस्ते. मेरा DSP टैक्सर में लास्ट 4 ईयर से इन्वेस्टेड हूँ और दूसरा DSP टॉप 100 लास्ट 10 ईयर से इन्वेस्टेड हूँ. ये दोनों फंड कैसे परफॉर्मेंस कर रहे हैं उसके लिए भी जानकारी चाहिए. थैंक यू सर. जी, DSP के फंड्स का हाल फिलहाल में थोड़ा परफॉर्मेंस खराब गया है, लेकिन मेरे ख्याल में आप इनमें बने रहें. डीएसपी के एक इक्विटी फंड्स का एक अच्छा खासा ट्रैक रिकॉर्ड है. उतार चढ़ाव हर फंड की जिंदगी में आते हैं. कोई भी फंड लगातार अच्छा निवेश करता, अच्छे से कंसिस्टेंटली रिटर्न देता रहे हर तरह के बाजार में जरूरी नहीं है. कुछ गिरावट के बाद कुछ इम्प्रूवमेंट देखी गई है, खासकर इनके टैक्स सेवर फंड में. मेरे ख्याल आप इनको थोड़ा और वक्त दे सकते हैं. And moving on to our final news item, the Income Tax Department has reported a significant rise in number of IT returns filed this year compared to the previous year. As of 1 p.m. today, a total of 5 crore 83 lakh income tax returns had been filed, surpassing the number of ITRs filed until 31st July last year. The department said that the e-filing portal has witnessed more than 46 lakh successful logins by 1 p.m. and over 1 crore 78 lakh successful logins yesterday. A total of 10,39,000 ITRs were filed till 1 p.m. today, with 3,04,000 ITRs filed in the last 1 hour. Tomorrow is the last day for filing ITRs for assessment year 2023-24. And Noida se hamare shrota Sohail humse jud chuke hain. Sohail, namaskar. Bataiye kya puchna chahte hain. नमस्कार सर. सर मेरा पहला सवाल है कि मेरे पास कुछ पैसा 3 लाख रुपए के आसपास एक्सिस स्मॉल कैप फंड में है, जो अभी फिलहाल 5-6 महीने में अच्छा रिटर्न दिया है. तो क्या मुझे उसके साथ बनाए रहना चाहिए या प्रॉफिट बुक करके उससे निकल जाना चाहिए? और मेरा दूसरा सवाल है, मेरे पास आदित्य बिरला के भी कुछ पैसे 3-4 लाख रुपए टैक्स रिलीफ में पड़े हुए हैं, जो अब मैच्योर है, बट पिछले कुछ साल से उसमें काफी अंडर परफॉर्म किया है आदित्य बिरला में. तो क्या मेरे को उसमें से निकल जाना चाहिए या अभी भी उसमें स्टे करना चाहिए? जी, तो एक्सिस स्मॉल कैप के बारे में आपने पूछा कि आपको अच्छे रिटर्न मिले हैं. बहुत मुबारक, आपको मार्केट ने अच्छा प्रदर्शन किया है और उसके तहत इस फंड के भी रिटर्न काफी ठीक ठाक हैं. अगर आप को इस पैसे की अभी जरूरत नहीं है अगले कम से कम 3 से 4 से 5 साल तक, तो मेरा ख्याल आप बने रह सकते हैं. अगर आपको कोई पैसे की जरूरत पड़ने वाली है या आप एंटिसिपेट करते हैं, तो मेरा ख्याल आपको इसमें से निकल जाना चाहिए, क्योंकि मार्केट की जो परफॉर्मेंस रही है, एक नर्वसनेस तो है इन्वेस्टर्स में, मार्केट्स अपने ऑल टाइम हाईस पे है. तो अगर आपको पैसे की जरूरत पड़ने वाली है तो देखिए, जोखिम ना लीजिए और आप लालच से बचिए और इसको रिडीम करिए. जी, नहीं है तो बने रहिए. दूसरा सवाल था ABSL. आशुतोष, अभी हम कार्यक्रम की समाप्ति की ओर चलते हैं. इस कार्यक्रम में भाग लेने और हमारे श्रोताओं को बहुमूल्य जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद. Before we close, a reminder of the headlines. India's semiconductor mission is not just about meeting domestic requirements, but also aimed at contributing to global demand, said External Affairs Minister S. Jaishankar. Foreign investors pump in over 45,000 crore rupees into Indian equities market so far in July, and 5.8 crore ITR filed for 2022-23 fiscal till today, says IT department. That's it in this edition of Market Mantra. Market Mantra.